जी, तो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके साथ ये डिस्कस करूँगा कि जो पाकिस्तान में सुजुकी ऑल्टो एजीएस वेरिएंट जिस प्राइस ब्रैकेट में आता है, उसी प्राइस में हमें कौन-कौन सी हाइब्रिड जापानीज़ गाड़ियाँ मिल रही हैं। मैंने कुछ ऐसी हाइब्रिड गाड़ियों को आप लोगों के लिए सॉर्ट आउट किया है, जो मैं आपको बताता हूँ। और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि इन सब से बेहतर गाड़ी आपके लिए कौन-सी होगी, अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन। मेरा नाम आतिश कमाल है एंड यू आर वाचिंग एबी कार व्लॉग्स। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियोस टाइमली मिलती रहे। तो चलें लेट्स स्टार्ट द वीडियो नाउ। जी तो दोस्तों, जो फोर्थ नंबर पर मेरी लिस्ट में गाड़ी है वो सुजुकी वैगन आर हाइब्रिड एफ एक्स 2020 है। ये काफ़ी अच्छी गाड़ी है। इसमें 660 सीसी इंजन है और इसमें आपको एबीएस, एयरबैग्स, एयर कंडीशनिंग, अलॉय रिम्स, इमोबिलाइजर कीलेस एंट्री, पावर लॉक्स, पावर मिरर्स, पावर स्टीयरिंग, पावर विंडोज़ जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। ये आपको 29 से 32 किलोमीटर पर लीटर फ्यूल एवरेज देती है। ये आपको 33 से 34 लाख की प्राइस ब्रैकेट में साफ़ अच्छी गाड़ी मिल जाती है। नंबर 3 पर जो मेरी लिस्ट में गाड़ी है वो सुजुकी स्पेशिया एक्स 2020 मॉडल है, जो कि अगेन 660 सीसी कार है, जिसमें आपको एबीएस, एयरबैग्स, एयर कंडीशनिंग, अलॉय रिम्स, क्लाइमेट कंट्रोल, हीटेड सीट्स और इमोबिलाइजर की जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इसकी फ्यूल एवरेज आपको 25 से 28 किलोमीटर पर लीटर मिल जाती है। इस गाड़ी की प्राइस 30 लाख तक आपको साफ गाड़ी इस गाड़ी में 30 ब्रैकेट में प्राइस ब्रैकेट में आपको साफ गाड़ी मिल जाती है। नंबर 2 पर जो मेरी लिस्ट में गाड़ी है वो डिहाट्सू मूव है। डिहाट्सू मूव पाकिस्तान में एक न्यू मॉडल है और ये काफ़ी फ्यूल एफिशिएंसी कार है। ये गाड़ी स्मॉल फैमिलीज़ के लिए बनी है। इसमें आपको एयर कंडीशनिंग, स्मार्ट असिस्ट सिस्टम, कप होल्डर्स, स्टीयरिंग, पावर लॉक डोर्स, ट्रैक्शन कंट्रोल, टेकोमीटर जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसकी फ्यूल एवरेज आपको 20 से 31 किलोमीटर पर लीटर मिल जाएगी, डिपेंडिंग ऑन इट्स वेरिएंट्स। ये गाड़ी आपको 26 लाख की बेहतरीन ये गाड़ी आपको 26 लाख में मिल जाएगी। एंड नंबर 1 पर जो मेरी लिस्ट में गाड़ी आती है वो डियाट्सू मीरा ई एस है, जो कि अगेन 660 सीसी इंजन है, जिसका डियाट्सू मीरा इज़ वन ऑफ द मोस्ट फ्यूल एफिशिएंट हाइब्रिड कार इन द पाकिस्तान। इसकी फ्यूल एवरेज आपको 27 से 35 किलोमीटर पर लीटर मिलती है। इसमें आपको एबीएस, ईबीडी, ब्रेक असिस्ट, एयरबैग्स, इमोबिलाइजर्स, हिल स्टार्ट असिस्ट, ट्रैक्शन कंट्रोल, ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। इसकी प्राइस आपको 20 लाख तक मिल जाएगी। और जो मैंने कहा था शुरू में कहा था आपको कि जो गाड़ी आपके लिए बेहतर होगी इन सब में से, तो वो है डियाट्सू मीरा। मेरे अकॉर्डिंग टू माय पॉइंट ऑफ व्यू इसके फ्यूल एफिशिएंसी के मुकाबले में कोई भी गाड़ी इससे आगे नहीं है अभी तक 660 सीसी सेगमेंट में। तो ये आपको 35 किलोमीटर पर लीटर तक देने की सलाहियत रखती है। तो ये था आज का 660 सीसी हाइब्रिड का रिव्यू। तो इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।